हम लोग बनाएंगे हाइड्रोजन गैस। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। गैस बनाने के लिए सबसे पहले कॉस्टिक सोडा ले लेंगे। कॉस्टिक सोडा को हम एक पानी की बोतल में डालेंगे और इसमें कुछ डालेंगे हम लोग एल्युमिनियम फॉयल। इसको आप लोग घर पे टाइम मत करें क्योंकि एक हाइड्रोजन एक फ्लेमेबल गैस होती है। और बोतल बंद करने के बाद इसको अच्छे से हिला देंगे। A few moments later. ये देखिए बबल्स आपको यहाँ से नज़र आएंगे। जलते हुए माचिस लेके आएंगे। मज़ा आया।